हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल पे। और आज हम करने वाले जो पीसी बिल्ड वो एक बेस्ट बजट पीसी बिल्ड है, जो कि आपको 30 से 35 हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा ये पीसी बिल्ड। और इसमें आप गेमिंग भी कर सकते हो, वीडियो एडिटिंग भी कर सकते हो। तो अच्छा खासा पीसी बिल्ड आपको रहेगा ये करीब। तो आपको पीसी गेमिंग पीसी बिल्ड रिलेटेड कंटेंट में इंटरेस्टेड है तो मेरे चैनल को मेरी इस वीडियो को लाइक कर लेना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। बाद में जो प्रेस नोटिफिकेशन वाला बेल है वो भी दबा देना, क्योंकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जो कि आज हम जो पीसी बिल्ड कर रहे हैं वो एक इंटेल के साथ जाएंगे, इंटेल का प्रोसेसर के साथ, क्योंकि हम एएमडी के साथ नहीं। एएमडी बेस्ट है मगर उसके क्या अभी हालांकि वो हम ये पीसी बिल्ड इसलिए इंटेल के साथ जा रहे हैं क्योंकि एएमडी के प्राइस हालांकि बढ़ रहे हैं, बढ़े हुए हैं अमेजोन पे। और काफ़ी सारे प्रोसेसर है जो अवेलेबल ही नहीं है। जैसे कि हमने राइजन 3100 देखा तो उसके प्राइस काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं और वो अमेजोन पे अभी भी अवेलेबल नहीं है। बाकी प्रोसेसर है उनके भी प्राइस बढ़े हुए हैं, तो इसलिए हमने कम बजट में जाते हुए 30 से 35 हज़ार के बीच में हम एक अच्छा वाला गेमिंग पीसी बनाने वाला है, जो कि उसमें सारे पार्ट्स हम न्यू ही लेने वाले हैं, कोई भी यूसेज वाला नहीं होगा, जो कि सेकंड हैंड। तो इसलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जो कि हमारा पहला जो कि पार्ट है प्रोसेसर, जो हमने लिया है इंटेल i3 9 जनरेशन का 9100F, जो कि ये आता है 4 कोर और 4 थ्रेड के बाद। इसकी मैक्स फ्रिक्वेंसी है 4.2 है और ये 6 MB कैच के साथ आता है और 65 वोल्ट की TDP के साथ आता है। इसकी कीमत अभी भी शायद ऊपर नीचे रहती है, तो अभी जो है कीमत वो करीब है 6800 के करीब है। कल ये 6600 में मिल रहा था, इसके आगे 7000 में मिल रहा था, मगर ये आप एक बार ऑनलाइन जाके चेक कर लेना कि कितने में मिल रहा है। जब भी अच्छी डील हो तो आप इसे मंगा सकते हो। कल इसकी जो लॉन्च हुआ था तब इसकी प्राइस 6000 थी, तो अभी 6600 भी थी, 6000 7000 होती रहती है। तो मतलब आप एक बार ऑफलाइन भी चेक कर लेना, उधर वेबसाइट से भी चेक कर लेना, क्योंकि ये बजट रेट में उतना नहीं हमारा है, तो इसलिए हम इसमें जा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे हम सेव कर सकते हैं। ये अच्छा खासा परफॉर्मेंस हमको निकाल के दे देगा गेमिंग में भी एडिटिंग में भी, क्योंकि ये 4.2 की बेस्ट फ्रीक्वेंसी है, 4 कोर प्रोसेसर है, तो हमें ऑफकोर्स ये गेमिंग वेमिंग करवा ही देगा। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है, जो कि है हमारा मदरबोर्ड हम यूज़ करने वाला है। इसमें हम मदरबोर्ड यूज़ करने वाला है एसुस की तरफ से आने वाला है एसुस प्राइम H310M, जो कि ये इंटेल का 1151 सॉकेट के साथ आता है। और ये इसकी जो रैम सपोर्टेड है वो 2600 मेगाहर्ट्ज तक रैम सपोर्ट करती है DDR4 की। और ये SATA 6 Mbps का मतलब इंटरनेट तक सपोर्ट करता है। इसमें USB 3.1 भी दिया हुआ है। और ये जो हमारा बेसिक नेट्स है वो भी हमें कंप्लीट करवा देती है। ये जो मदरबोर्ड है ये 32 GB तक रैम सपोर्ट करता है। इसमें 2 रैम स्लॉट भी दिया हुआ है, जो कि HDMI बाकी सारे जो बेसिक फीचर है वो भी इसके अंदर मिल जाते हैं हमें। इसके लिए ग्राफिक कार्ड का भी एक स्लॉट मिल जाता है। तो बेसिकली हमारी जो ज़रूरत है वो अच्छी खासी पूरी कर देती है। हमें ज़्यादा एक्सपेंसिव मदरबोर्ड लेने की ज़रूरत नहीं है, हमारा बजट जो कि बहुत कम है। तो और इसकी बात करें तो ये करीब हमें 4800 में मिल जाता है। और इसकी जगह पे दूसरा भी मदरबोर्ड हमने रखा है जिसका नाम है गैलेक्स की तरफ से आने वाला मदरबोर्ड है, जो कि गैलेक्स की तरफ से आने वाला H310M करके मदरबोर्ड है। सेम जनरेशन पे आ रहा है, ये भी DDR4 रैम सपोर्ट करता है, 32 GB तक HDMI, और इसमें भी 3.1 का USB पोर्ट मिल जाता है। ये भी सेम प्राइस पर है, मगर ये हमें मिल रहा है 4900 के करीब मिल रहा है हमें। इसका मतलब ये भी अच्छा ही है, इसमें भी सारी बेसिक्स नीड्स हमारी जो है वो पूरी कर सकता है। ये मदरबोर्ड जो दोनों वो जो हम गैलेक्स वाली बात कर रहे हैं तो ये 6, 7, 8 और 9 जनरेशन सपोर्ट करता है CPU को। और जो हमने एसूस वाला जो हमने बताया था वो मदरबोर्ड 8 और 9 जनरेशन का जो CPU है उससे सपोर्ट करता है। तो वो भी एक अच्छा बात है कि हमारे लिए कि ये कम प्राइस में भी हमें मिल रहा है, तो अच्छी खासी ये भी प्रोसेसर अच्छा है। MSI एक वेल ब्रांडेड कंपनी है। और तो हम दूसरी बात कर ले हमारी जो कि नेक्स्ट जो है हमारी रैम, हमने इसमें यूज़ किया है HyperX की तरफ से आने वाली HyperX फ्यूरी 8 GB की रैम है 2600 मेगाहर्ट्ज वाली।
इसकी कीमत हमें जाने तो ये करीब 2800 रुपये के करीब हमें मिल रही है। इसके ऊपर हीट सिंकिंग लगी हुई है, तो ये आप गेमिंग या कोई अच्छा काम करोगे हेवी टास्क तो ये गर्म होने वाली नहीं है, मतलब हीट सिंक लगने की वजह से ये अच्छा परफॉर्मेंस निकाल के देंगी। नेक्स्ट हमारे जो एक और हम रैम यूज़ करने वाले हैं, मतलब इसके अगेंस्ट है, ये हम 8 GB वाली कोर्शियर की तरफ से आने वाली बेसिक वाली है कि ये भी 2600 मेगाहर्ट्ज पे रन करने वाली है, क्योंकि इसके ऊपर हीट सिंक नहीं लगी होती है, तो इसकी कीमत करीब 2300 रुपये है और वो हमें 2800 रुपये मिल रही है, 2728 रुपये में हाइपर एक्स वाली। हम बात कर लेते हैं स्टोरेज की, तो हम यहाँ पे यूज़ करने वाले 1 TB की हार्ड डिस्क सीक्रेट की तरफ से आने वाली बेराकूडा। इसकी कीमत करीब 300 रुपये के करीब है, ऑफलाइन में शायद कम में मिल जाए। नेक्स्ट और मोस्ट इम्पोर्टेंट जो है हम यूज़ करने वाला ग्राफिक कार्ड। इसमें हम ग्राफिक कार्ड जो यूज़ करने वाले हैं वो है गैलेक्सी की तरफ से आने वाला 1050 Ti 4 GB वाला वेरिएंट है ये, और ये आपको अच्छी खासी परफॉर्मेंस निकाल के दे देता है। अभी की जो AAA गेमिंग जो है, जैसे कि GTA है, वाइस सिटी है, ये सब जितने भी वो सब आपको आसानी से 1080p लेवल की तरफ खिला देगा 1080p में। उसकी हम कीमत की बात करें तो ये 11300 में मिल रहा है, सबसे कम प्राइस में मिलने वाला ये है। और ये 1 क्लिक OCB है और ये DDR5 है, 4 GB रैम वाला वेरिएंट है ग्राफिक कार्ड। 11300 में मिल रहा है हमें ऑनलाइन। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं जो कि हमारा पावर सप्लाई हम यूज़ करने वाले हैं, ये एनटेक की तरफ से आने वाला VP450p पावर सप्लाई है, 450 वोल्ट वाला पावर सप्लाई है, 80+ इफेक्टिव है और 80+ सर्टिफाइड है स्टैंडर्ड, मतलब ये 2500 रुपये करीब मिल जाएगा। इसके और में एक और हमने रखा है जो कि है, उसका नाम है एनटेक की तरफ से ना एटम, वो भी 450 वोल्ट के पावर सप्लाई है, ये करीब हमें 2100 रुपये में मिल रहा है। और नेक्स्ट जो कि हम बात करने वाले हैं कैबिनेट की, तो हम कैबिनेट जो यूज़ करने वाले हैं, आपकी चॉइस अलग अलग हो सकती है, शायद वो कैबिनेट अभी अमेजोन पे अवेलेबल है या नहीं होते हैं, तो आप एक बार कैबिनेट जाके देख लेना कौन से अवेलेबल है कौन से नहीं। इसमें हम यूज़ करने वाला है एरोकोल की तरफ से आने वाला बोल्ट RGB है, ये करीब हमें 2700 रुपये के करीब मिल रहा है। अब ये है हमारा पीसी बिल्ट, अब जाए टोटल लगाओगे तो ये करीब हमें 30 से 35 हज़ार के बीच में यह पूरा पीसी बिल्ट हो जाएगा आपका आसानी से। इसमें आप गेमिंग भी खेल सकते हैं, एडिटिंग भी कर सकते हैं, बेस्ट है अभी के जो बजट के हिसाब से चल रहे तो इतने में, क्योंकि आप AMD की तरफ से ज़्यादा AMD Ryzen 331 के साथ ज़्यादा तो शायद आपको 40,000 या 45,000 में पड़ जाता है, तो ये उससे कम में पड़ेगा मगर आपको गेमिंग भी करवा देगा अच्छी खासी। ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर लेना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।